Hello dear friends, once again welcome back to Earn Academy. Let's crack GetEAC with India's largest online learning platform. Get the plus subscription now and start accessing unlimited live and the recorded video lectures by India's top educator. Ye sabse bada khasiyat hai Earn Academy ka, because no compromise in educators means no compromise in quality. If there is no compromise in quality, no compromise in result. Myself Ajay Das, I am M.Tech in Computer Science. I have a teaching experience of 8 years, and in that time period I have trained almost 20,000 engineering students for the GATE and training and placement. I have worked as a freelancer in many reputed institutes of India. For that reason I have visited to the Kolkata, Delhi, Chandigarh, Dehradun, Ahmedabad, Bhopal, almost visited to the each and every cities where the GATE training is providing. So I have qualified the GATE exam 5 times under the AIR 500. Along with that, I have also qualified the Chhattisgarh State Electricity Board exam with the AIR 8. So download the Earn Academy learning app and start your preparation sitting anywhere, anytime. This is one of the most advantageous things for those students who are just staying in the rural areas or whose college institutes is just outside of city. So पहले के टाइम में क्या होता था कि ये सारे स्टूडेंट्स दिल्ली या कहीं मूव करते थे, लेकिन दोस्तों अब आपको कहीं मूव करने की जरूरत नहीं है. आप घर बैठे बैठे अपने कॉलेज में के हॉस्टल में रहते हुए आप अपने प्रिपरेशन को बेहतर तरीके से कर सकते हो. ओके, सो व्हाट यू विल गेट, दिस इज अ मेजर क्वेश्चन दैट ऑलवेज अराइज इन एवरीवन माइंड्स. द फर्स्ट थिंग, यू आर गोइंग टू हैव अ डेली लाइफ क्लासेस. द सेकंड थिंग इज द स्ट्रक्चर कोर्सेस. आपके जितने भी सब्जेक्ट्स के प्लानिंग है वो आपको प्री इंटीमेट कर दिए जाएंगे विथ the name of the educators. So what you can do, you can choose the educator and you can start learning. Aap mind ko preset kar sakte ho. And the second advantage is, for a single subject there are multiple educators. Means suppose due to some reason if you are not able to grasp the some topic or the some concept by the one educator, what you can do, you can switch to the another educator and you can start your learning. So anyhow, mera jo target hota hai, hamara jo target hota hai, वो आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करना होता है. एंड देयर इज थर्ड अनदर एडवांटेज दैट फॉर अ सिंगल सब्जेक्ट देयर आर टू डिफरेंट काइंड ऑफ एडुकेटर. वन इज, वन विल टीच यू इन इंग्लिश मीडियम एंड द सेकंड वन विल टीच यू इन द बोथ बायलिंगुअल, दैट इज द हिंदी एज वेल एज इंग्लिश. सपोज यू आर नॉट एबल टू अंडरस्टैंड द लैंग्वेज हिंदी, देन व्हाट यू कैन डू, यू कैन गो फॉर द अनदर एडुकेटर हु आर टीचिंग इन द इंग्लिश. Means that's why the Earn Academy is providing multiple educator for the single subjects. So आपको किसी भी रीजन से अगर आपको हिंदी समझ में नहीं आ रहा है तो भी आपको मूव नहीं करना है, और अगर आपको इंग्लिश में थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा है तो भी आपको यहीं पर रहना है. तो आपके पास सारा का सारा चॉइस इस प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल है. एंड द थर्ड थिंग इज द लाइव टेस्ट एंड क्विजेस. माई डियर फ्रेंड्स, ये जानना बहुत ही जरूरी है कि हम कितने पानी में हैं, क्योंकि अल्टीमेटली यू आर गोइंग टू फेस the GATE exam amongst the 1 lakh plus engineering students. So time to time the self evaluation is very necessary. What is your performance, where you need to improve yourself, what kind of question you need to improve, and what topic or what chapter inside a subject you need to focus more. So these are the things, or these are the parameter on which you will focus a little bit more if you will regularly attend the test and quizet. The last one is the unlimited access. You can access the video lectures again and again until you get the entire concept. That is our motive. Okay, learn with the top educator. Of course, this is the great test advantage of any online platform that Earn Academy is providing you. So I have just mentioned the few of the educator related with the electrical, electronics and civil backgrounds, and here these are the from mechanical and electrical. What you can do, you can download the Earn Academy learning app, you can search on the GATE EAC profile. There are many more educators are there, so you can go to, you can visit to each and every educator profile and you can check them, what is their qualification, what is their background story and everything. And after getting all the confirmation, you just go for the subscription. I know you people are preparing for the GATE and EAC. So my dear friends, what the Earn Academy offers you, it's already mentioned over here. Means what are the branches which is available inside the GATE and EAC that Earn Academy is offering you, which is already mentioned over here. That is the mechanical, computer science, electrical, electronics, civil,
production, chemical, and so on. So according to your branch, you can opt for the subscription. But if you want to take the subscription, there are various subscription model. There are various subscriptions model. So if you want to go for the 1 month subscription, there is a fee structure of the 5,000. For the 3 month, there is a fee structure of the 12,500. For the 6 month, there is a fee structure of the 20,000. So might be you are thinking we should go for the 6 month subscription. But what I will advise you, if you are looking for the 6 month subscription, then must go for the 12 month subscription, because there is a difference of only 5,000 fees. If logically you will think, then by the amount 5,000, you are getting 6 more month subscription. देखिए यहाँ पर 6 month subscription का fees है 20,000 और 5,000 रुपया pay करने पे आपको 6 महीने का फिर से subscription मिल रहा है, जो कि होना चाहिए था 40,000. Are you getting my point? But again, if you will apply my code, that is the AIFA, AIFA. I know most of the students are aware of this name. Once you will apply this code, you will immediately get minimum 10% discount. Minimum 10% discount, and your applicable fees will become 22,500. This is the most nominal and the affordable fees which any student from any background can easily take. Got it? So if you are in a second year or the third year, then what I will advise, you need to go for the 2 year of subscription, that is the 24 month of subscription. If suppose you are taking a 12 month of subscription and whose fee charges is 25,000, and again in the next year, if you will realize that no, I need some more time, then might be you are looking for the 6 month or the 3 month. So in both the situation, you need to pay a little bit more if you will take the right decision right now. Are you getting my point? So that's why I'm advising you, if you are looking for the GATE 2022, must go for the 24 month subscription, and your fees will become 40,000. So there is a difference of only 5,000. What does it mean? Again, हम लोग engineering के students हैं, so हमेशा logically सोचते हैं कि यहाँ पर आप logically क्या सोच पा रहे हो कि by the amount 5,000, we are getting a subscription of 1 year more. Means एक साल का subscription का सिर्फ आपको 5,000 fees chargeable है. So again, if you will apply this code, which is the AIFA. If you will apply this code, which is the AIFA, immediately you will get minimum 10% discount. How much? Minimum 10% discount, and your final applicable fees will become 27,000. So my dear friend, this is the most nominal fees that you can easily afford. And in this fees, you are having a India's top educators. So this is the just introduction about the Unacademy. Now, let me add on something more over here. माय डियर फ्रेंड्स, आप लोगों को लग रहा होगा कि ये जो फीस है, ये जो हमारा कोड है, दैट इज द प्रोमो कोड, ये सिर्फ गेट एंड ईएससी के लिए एप्लीकेबल है. नहीं, ये सिर्फ गेट और ईएससी के लिए एप्लीकेबल नहीं है. ये अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे जितने भी कोर्सेस अवेलेबल है, किसी भी कोर्सेस को आप चूज कर सकते हो, आप लोगों को सजेस्ट कर सकते हो इस पर्टिकुलर कोड को यूज करने के लिए. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? So you can just apply this code for any one of the courses that is available inside the Unacademy platform. Take example, like for the UPSC, CAT, JRE, Banking, CGL, IIT, JEE, NEET, UGC, NET, anything, whatever the courses you want to opt or you want to suggest someone else, they can use the same code, and in all the situation, they will get the minimum 10% discount. For the more clarification, you can just contact me on my Telegram number. This is my Telegram number, 9264954515. So this is all about the Unacademy. Now let's start the subject for which you are waiting for. This is our slogan, let's crack gate at the rate of first attempt. Why we are saying this? Because we know the team we are having and the education level we are going to provide you, you can crack the gate at the rate of first attempt. Means in first attempt, until and unless, means if you will be fully dedicated, then it could be. So my dear friends, today our topic is product automata, an untold concept, and the subject is theory of computation. So product automata, theory of computations ke ek chote se topics hai,
जहां से हर साल एक क्वेश्चन आपको गेट में देखने को मिलेगा, जैसे कि गेट 2020 में भी एक क्वेश्चन इस पर्टिकुलर टॉपिक से उठाया गया था। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि व्हाट इज द मीनिंग ऑफ प्रोडक्ट ऑटोमेटा एंड देन वी विल कम टू द न्यूमेरिकल पार्ट। ओके, सो लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। सी ओवर हियर माय डियर फ्रेंड्स, मैं आपको एक लैंग्वेज दे रहा हूं, ठीक है ना। दिस इज द डब्ल्यू बिलोंग्स टू ए बी होल स्टार, वेयर डब्ल्यू where number of A, this is called number of A in W mod 3 is equal to 0. Please try to understand what the language is saying. W belongs to AB ka whole star, means AB ka aap koi bhi combination, koi bhi string uthao, but condition kya hai? Wo language mein kab belong karega? Jab usme counting of A divisible by kya hona chahiye tha? होना चाहिए था। इसी लैंग्वेज को आप दूसरे ढंग से भी लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो? L इज इक्वल टू इन अ सेंटेंशियल फॉर्म, दिस इज अ मैथमेटिकल फॉर्म, सेट ऑफ ऑल स्ट्रिंग्स ओवर ए बी इन विच number of A's is divisible by 3. The meaning of both the statements are same. और मुझे पता है कि इसके लिए आपको DFA बनाना आता है। How to construct a DFA? Of course, किसी भी number X को, what is the logic of constructing the DFA? किसी भी number X को अगर हम लोग 3 से mod करते हैं, there are 3 remainder possible, 0, 1 and 2, तीन अलग अलग रिमाइंडर पॉसिबल है। लेकिन यहां पर क्या बोला गया है कि अगर रिमाइंडर, दिस इज द रिमाइंडर वैल्यू, तो अगर रिमाइंडर 0 होता है तो ही वो स्ट्रिंग जनरेट होगा, मींस लैंग्वेज में बिलोंग करेगा। मींस व्हाट? अगर कोई भी स्ट्रिंग हमारे लैंग्वेज में बिलोंग कर रहे हैं, दैट विल बी एक्सेप्टेड बाय आवर मशीन, यस और नो? सो इन दिस सिचुएशन द रिमाइंडर स्टेट 0 विल बी अ फाइनल स्टेट एंड द रिमेनिंग 2 विल बिकम्स अ non-final state. Are you getting my point? So how to construct the DFA? See over here. हम लोग तीन state ले रहे हैं, remainder R0, R1 and so of course R0 जो है, remainder state 0 जो है वो हमारा final state होगा and the remaining 2 will become non-final state and we are assuming this is the initial state. तो चलिए, क्या single A accept होगा? नहीं होगा, क्योंकि सिंगल ए का मतलब क्या है? द रिमाइंडर वैल्यू 1, क्योंकि काउंटिंग ऑफ ए 1 है, तो 1 मॉड 3 इज इक्वल टू 1। अगेन, क्या डबल ए एक्सेप्ट होगा? कभी भी नहीं होगा, बिकॉज डबल ए मींस काउंटिंग ऑफ ए इज इक्वल टू 2 एंड 2 मॉड 3 इज इक्वल टू 2। अगेन, इफ द काउंटिंग ऑफ ए इज 3, डेफिनेटली इट विल बी एक्सेप्टेड, बिकॉज 3 मॉड 3 इज इक्वल टू 0। क्योंकि अगर काउंटिंग ऑफ ए 3 है तो ये कंप्लीटली डिविजिबल है, किससे? 3 से। इन दैट सिचुएशन द स्ट्रिंग विल बी एक्सेप्टेड एंड इन बिटवीन एनीवेयर एनी काउंटिंग ऑफ बी कैन अपीयर। क्योंकि स्ट्रिंग एक्सेप्ट कब होगा ये बी के काउंटिंग पे डिपेंडेंट नहीं है, तो हम लोग हर एक स्टेट पे क्या करेंगे? बी के करस्पॉन्डिंग सेल्फ लूप दे देंगे। तो इस पर्टिकुलर सिचुएशन में नंबर ऑफ स्टेट्स कितने हैं? द नंबर ऑफ स्टेट्स इज इक्वल टू, सो अल्टीमेटली व्हेनेवर वी आर डिजाइनिंग, नोट दे करके इस बात को ध्यान रखिएगा, सो व्हेनेवर वी आर डिजाइनिंग अ मॉड एन मशीन, मॉड एन मशीन, व्हेनेवर वी आर डिजाइनिंग अ मॉड एन मशीन इन दिस सिचुएशन द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स, द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स विल बिकम, got it? Now I'm just making a little bit changes inside the question. See over here. चलिए, अगर आपको language इस तरह से दिया हुआ है, W belongs to AB whole star where counting of A in W
mod 5 is less than equal to, ठीक है ना। तो ऑफकोर्स इसमें अगर हम लोग नंबर ऑफ स्टेट्स के बारे में बात करें तो नंबर ऑफ स्टेट्स कितने होंगे भाई, 5, क्योंकि ये mod m मशीन है, ठीक है ना, mod 5 मशीन है। सो अगर किसी भी नंबर x को अगर हम लोग 5 से mod करते हैं तो रिमाइंडर क्या क्या पॉसिबल है, 0, 1, 2, 3 and 4, और एन द बेसिस ऑफ रिमाइंडर वी आर क्रिएटिंग अ स्टेट एंड व्हाट द कंडीशन इज गिविंग, इफ द रिमाइंडर वैल्यू इज ईदर इक्वल टू 2 और लेस देन इक्वल टू 2 देन दैट विल बी एक्सेप्टेड। मींस अगर रिमाइंडर वैल्यू 2 है तो भी एक्सेप्ट होगा, 1 है तो भी एक्सेप्ट होगा, और अगर 0 है तो भी एक्सेप्ट होगा। मींस ऑल दिस रिमाइंडर स्टेट विल बी अ फाइनल स्टेट एंड रिमेनिंग 2 विल बी अ नॉन फाइनल स्टेट। मींस यहां से मुझे क्या समझ में आ रहा है कि नंबर ऑफ फाइनल स्टेट्स कितने होंगे भाई, नंबर ऑफ फाइनल स्टेट्स कितने आ रहे हैं, 3 आ रहे हैं। मींस अल्टीमेटली इट इज नथिंग बट 2 + 1 = 3 एंड द नंबर ऑफ नॉन फाइनल स्टेट्स ये कितने होंगे, तो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स 5 है, इसमें से 3 को सबट्रैक्ट कर देंगे तो इट विल बिकम 2। नाउ जस्ट आई एम गिविंग यू, दिस इज द एग्जांपल नंबर 2। नाउ आई एम गिविंग यू अ जनरलाइज्ड क्वेश्चन। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं गेट में, l इज इक्वल टू w बिलोंग्स टू ए बी फुल स्टार वेयर नंबर ऑफ ए इन w mod n is less than equal to k, where k is positive integer constant, means k का value क्या होगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 इस तरह से, and of course n should be greater than k, n का वैल्यू हमेशा k से ग्रेटर होगा। यहाँ पर देखिए ये n का वैल्यू है और ये k के किसी भी वैल्यू से, यहाँ पर आप k में किसी एक को चूज कर सकते हैं, किसी भी वैल्यू से ये हमेशा ग्रेटर होगा। सो व्हाट विल बी द नंबर ऑफ स्टेट्स, सो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स कितने होंगे भाई, द टोटल नंबर ऑफ स्टेट विल बी n, और अगर हम लोग नंबर ऑफ फाइनल स्टेट्स के बारे में बात करें तो नंबर ऑफ फाइनल स्टेट कितना होगा, k + 1, बिकॉज यहाँ पर अगर हम लोगों ने 2 ले रखा था तो ये हो रहा था 2 + 1। सिमिलरली इफ इट इज अ k देन इट विल बिकम k + 1 एंड द नंबर ऑफ नॉन फाइनल स्टेट्स इट विल बिकम द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स n है, इसमें से k + 1 को सबट्रैक्ट, दिस वन विल बिकम। आई होप दिस पर्टिकुलर आइडिया इज क्लियर टू यू। नाउ लेट्स सी व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, I am giving you example number 4. So, L is equal to W belongs to AB whole star where number of A in W mod 3 is equal to 0 or number of B in W mod 2 is equal to 0. So generally mathematically what we understand about the or means union. So how you can write the same language, हम लोग इसी language को इस form में लिख सकते हैं, W belongs to AB whole star where number of A in W mod 3 is equal to 0 separated, हम लोग दोनों को separate कर रहे हैं, इस statement को और इस statement को separate कर रहे हैं और के form में, तो union what we can write, W belongs to AB whole star where number of B in W mod 2 is equal to 0 means suppose this is the language L1 and this is the language L2. So ultimately the L is the
combination of L1 union. Now my question is how to find out the total number of states. Of course you know language L1 के लिए अगर हम लोग DFA बनाते हैं, अगर language L1 के लिए DFA बनाते हैं तो इसमें total number of states कितने होंगे, 3 होंगे. और language L2 के लिए अगर हम लोग DFA बनाते हैं तो इस DFA में total number of states कितने होंगे, 2 होंगे. Now my question is what is the total number of states in here we will require the concept of product auto. Are you getting my point? Product auto. So why the name is given as, this is the major concern, why the name is given as product automaton. Let's try to understand it. Suppose this is the machine M1 or किसी भी machine. ये machine हमारा DFA है. What is this? This is the DFA. और ये machine किसी ना किसी language के लिए बनाया गया होगा. This is the L1 language. तो किसी भी string को अगर हम लोग supply कर रहे हैं W को, तो ये string W accept होगा. कब accept होगा भाई? If W belongs to L1 and it will be rejected. ये reject कब होगा? If W does not belongs to L1. So this is the basic definition of the DFA. भाई कोई भी string machine से accept तब होगा जब वो language में belong करता है, और reject तब होगा जब वो language में belong नहीं करता है. तो this is the machine M1. Similarly, we are designing a machine M2. And this is the language designing with the respect of the language L2. और ये भी हमारा DFA है. और हम लोग assume क्या कर रहे हैं, M1 मशीन में total number of states N1 है और इस मशीन में total number of states कितने हैं, N2 है. तो by the red color we are trying to mention the total number of states in the individual machine and these are the minimum number of states for the DFA M1 and for the DFA M2. तो again यहाँ पर भी अगर कोई भी string हम लोग supply करते हैं तो ये accept होगा. कब होगा accept? If W belongs to L1 और यही similar string reject होगा. If W does not belongs to L1. Now we are trying to construct a product automaton. We are constructing the product automaton for the language L1 and L2. This is the product automaton. तो देखिए जब कभी भी हम लोग प्रोडक्ट ऑटोमेटन बनाते हैं तो ये प्रोडक्ट ऑटोमेटन दो अलग अलग लैंग्वेजेस के लिए बनता है. या तो ये प्रोडक्ट ऑटोमेटन L1 यूनियन L2 के लिए बनेगा और L1 इंटरसेक्शन L2 के लिए बनेगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? सो बाय डूइंग सम ऑफ द चेंजेस वी कैन क्रिएट अ प्रोडक्ट ऑटोमेटन फॉर द लैंग्वेज L1 यूनियन और L2, मींस फॉर द यूनियन लैंग्वेज और फॉर द इंटरसेक्शन लैंग्वेज. So, इस प्रोडक्ट ऑटोमेटन में अगर हम लोग कोई भी स्ट्रिंग W सप्लाई करते हैं तो ये एक्सेप्ट होगा. कब एक्सेप्ट होगा भाई? ये एक्सेप्ट होगा इफ W बिलोंग्स टू L1 यूनियन L2 और अगर इन दोनों यूनियन में बिलोंग नहीं कर रहा है तो इट विल बी रिजेक्टेड. इफ W डज नॉट बिलोंग्स टू L1 यूनियन. So this is the basic logic of the product automaton. But why we are saying the product automaton? Because we know the total number of states, in product automaton will be N1 into. And that's why we are saying, due to this, we are saying this is the product automaton. Means दो individual machines का जब हम लोग union या intersection language बनाते हैं तो वहां पर total number of states will come in the multiplication form of individual two
मशीन्स, जो भी इंडिविजुअल टू मशीन्स में नंबर ऑफ स्टेट्स हैं उसके प्रोडक्ट के फॉर्म में टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स इसके यूनियन वाले मशीन में अपीयर होंगे, एंड दैट्स व्हाई वी आर सेइंग द प्रोडक्ट ऑटोमेटन। एक्चुअली में नंबर ऑफ स्टेट्स का प्रोडक्ट हो रहा है, ठीक है ना, नंबर ऑफ स्टेट्स का प्रोडक्ट हो रहा है, एंड दैट्स व्हाई वी आर सेइंग द प्रोडक्ट ऑटोमेटन। बट व्हाई आई एम क्लेमिंग दिस, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड। चलिए अब इस प्रॉब्लम में चलते हैं। इस प्रॉब्लम में देखो, मुझे पता है कि इसके लिए टोटल नंबर ऑफ स्टेट 3 चाहिए होंगे, इसके लिए टोटल नंबर ऑफ स्टेट 2 चाहिए होंगे। मींस आप देखो, किसी भी नंबर x को अगर हम लोग 3 से मॉड करते हैं, किससे मॉड करते हैं, 3 से, इसको हम लोग अलग सेक्शन में लिखते हैं, ठीक है ना। ऑलरेडी यू नो दिस इज द 3 नंबर ऑफ स्टेट, दिस इज द 2 नंबर ऑफ स्टेट्स, सो जस्ट टेक इट इन अनदर स्लाइड। This language, already we know this language is the combination of two different languages. So, ये वाला जो part है, this one is the L1 and this one is the L2. तो चलिए हम लोग L1 के बारे में बात करते हैं। L1 में क्या है कि अगर किसी भी number x को 3 से mod करेंगे तो क्या क्या remainder possible है, the possible remainder are 1, 0, 1 and L2 लैंग्वेज में क्या है कि किसी भी नंबर x को अगर हम लोग 2 से मॉड करते हैं, पॉसिबल रिमाइंडर्स आर 0 एंड 1। नाउ सपोज दिस इज द सेट A, आप लोगों ने सेट थ्योरी पढ़ा होगा, एंड दिस इज द सेट A। सो व्हाट इज द पॉसिबल नंबर ऑफ ऑर्डर पेयर, अगर हम लोग यूनियन मशीन जनरेट कर रहे हैं, ठीक है ना, वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट द L1 यूनियन L2, ठीक है ना। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, कार्टेशियन प्रोडक्ट लेंगे, किसका कार्टेशियन प्रोडक्ट लेंगे, A क्रॉस B का। तो इस कार्टेशियन प्रोडक्ट में क्या क्या सेट जनरेट होगा, या तो 0 0 आएगा, मींस इसका इसके साथ भी ऑर्डर पेयर होगा, इसके साथ भी ऑर्डर पेयर होगा, सिमिलरली दूसरे का 0 1 0 0 0 1, सिमिलरली 1 0 1 1, सिमिलरली 2 0 and 2। सो दीज कार्टेशियन प्रोडक्ट्स आर नथिंग बट द टोटल नंबर ऑफ स्टेट, दिस इज नथिंग बट द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, दिस इज नथिंग बट द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स। तो जो भी हमारे ऑर्डर पेयर बन रहे हैं ए क्रॉस बी पे, आप लोगों ने पढ़ा होगा ए क्रॉस बी इज नॉट इक्वल टू बी क्रॉस ए, सो रिवर्स ऑर्डर में नहीं सोचना है, सिर्फ आपको ए क्रॉस बी के बारे में सोचना है। तो ये टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स आ रहे हैं, ऑफकोर्स इन सभी में ये वाला जो पार्ट है ये रिमाइंडर वैल्यू है, किसका, नंबर ऑफ ए के केस में, और ये रिमाइंडर वैल्यू है नंबर ऑफ बी के केस में। ओके, सो इन दिस सिचुएशन वी आर गेटिंग द रिमाइंडर वैल्यू इन केस ऑफ नंबर ऑफ एज, एंड इन दिस सिचुएशन वी आर गेटिंग द रिमाइंडर वैल्यू इन केस ऑफ नंबर ऑफ बीस। नाउ व्हाट द क्वेश्चन इज सेइंग, इफ द काउंटिंग ऑफ ए इज डिविजिबल बाय 3, मींस इफ द रिमाइंडर वैल्यू इज 0 बाय डिवाइडिंग द 3, then the string will be accepted। और ये बोल रहा है कि अगर ये remainder value 0 है number of b का, then it will be accepted। means इन दोनों में से, और का मतलब क्या होता है, इन दोनों में से किसी भी एक condition को आप true कर दो, definitely the string will be accepted। now see over here, अगर मैं ये remainder state के बारे में सोचूं, तो यहाँ पर क्या है, 0 0 है, तो of course या तो काउंटिंग ऑफ ए 3 से डिविजिबल होना चाहिए या बी होना चाहिए, यहां तो दोनों ही है, तो इसको हमने फाइनल स्टेट बना दिया। यहां पर काउंटिंग ऑफ ए 3 से डिविजिबल है, तो भाई कोई भी एक कंडीशन ट्रू होना चाहिए, तो काउंटिंग ऑफ ए भी अगर 3 से डिविजिबल हो जाता है तो भी ये स्ट्रिंग एक्सेप्ट होगा, मीन दिस विल बिकम अ फाइनल स्टेट। अगेन काउंटिंग ऑफ बी 2 से डिविजिबल है तो ये भी फाइनल स्टेट होगा। यहां पर देखिए, ना ही काउंटिंग ऑफ ए 3 से डिविजिबल है, ना ही बी 2 से डिविजिबल है, so it will never become a final state।
सिमिलरली यहां पर काउंटिंग ऑफ बी टू से डिविजिबल है, इट विल बिकम अ फाइनल स्टेट, इट विल नेवर बी अ फाइनल स्टेट. सो द टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर पेयर विल बिकम टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स इज इक्वल टू नंबर ऑफ ऑर्डर पेयर. ऑर्डर पेयर एंड हाउ मेनी ऑर्डर पेयर्स आर देयर? सिक्स. विच इज नथिंग बट थ्री इंटू टू. यहां पर टोटल पॉसिबल रिमाइंडर थ्री है और यहां पर टू है, सो इट विल बिकम थ्री इंटू टू. भाई इससे ज्यादा ऑर्डर पेयर नहीं बन सकता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा. अगर किसी एक सेट में ए नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं और दूसरे में बी नंबर ऑफ एलिमेंट्स हैं, सो द टोटल नंबर ऑफ ऑर्डर पेयर इन द कार्टेशियन प्रोडक्ट विल बी ए क्रॉस बी. इज दैट क्लियर? सो और यहां पर हम लोग ऑब्जर्व क्या कर रहे हैं, टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स हमारे कितने आ रहे हैं? सिक्स आ रहे हैं. टोटल नंबर ऑफ फाइनल स्टेट कितने आ रहे हैं भाई? द फाइनल स्टेट इज 1, 2, 3 and 4. मीन्स द टोटल नंबर ऑफ नॉन फाइनल स्टेट विल बिकम टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स माइनस फाइनल स्टेट इज इक्वल टू. सो दिस विल बिकम आंसर. सो गेट कैन आस्क एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन. They can ask the total number of states. They can ask the total number of final state. They can ask the total number of non-final states. Are you getting my point? So my question is how to design a DFA. DFA कैसे design करना है? तो चलिए देखते हैं. मेरे पास 6 अलग-अलग states हैं. 0, 0, and this one is the 0, 1. Similarly, this one will become 1, 0, this one will become 2, 0, and this one will become 1, 1, this one will become, this is the initial state. तो देखिए मैंने इंडिविजुअली दोनों का मशीन बनाया था. अगर डिविजिबल बाई टू के लिए मशीन बनाना है तो ऑफकोर्स आपको पता है डिविजिबल बाई टू के केस में मशीन कैसे बनेगा. तो ऑफकोर्स सिंगल बी लेंगे. देखिए इसमें पहला वाला पेयर जो है ये काउंट ए के रिमाइंडर वैल्यू को जनरेट कर रहा है, ये बी के रिमाइंडर वैल्यू को जनरेट कर रहा है. तो अगर आप सिंगल बी लेते हो तो ए का रिमाइंडर वैल्यू अभी भी 0 रहेगा, लेकिन बी का रिमाइंडर वैल्यू कितना हो जाएगा? 1. सिमिलरली अगर आप डबल बी लेते हैं तो रिमाइंडर वैल्यू 0. अगेन यहां पर बी का रिमाइंडर वैल्यू 0 है. अगर सिंगल बी लेंगे तो रिमाइंडर 1, डबल बी लेंगे तो फिर से रिमाइंडर 0. अगेन The same thing will be apply over here. Got it? Similarly, यहाँ पर A का remainder value 0 है. Single A लो. Single A अगर हम लोग लेते हैं तो A का remainder value 1 हो जाएगा. Double A लेते हैं तो A का remainder value 2 हो जाएगा. और अगर triple A लेते हैं तो A का remainder value 0 हो जाएगा. Similarly, look upon here. A का remainder value 0 है. Single A पे remainder 1 generate होगा. डबल ए पे रिमाइंडर 2 जनरेट होगा और ट्रिपल ए पे रिमाइंडर 0 जनरेट होगा. नाउ इफ वी आर ट्राइंग टू कंस्ट्रक्ट अ मशीन फॉर द यूनियन ऑफ द लैंग्वेज, देन व्हाट वी विल डू ईदर द काउंटिंग ऑफ ए इज डिविजिबल बाय 3 और काउंटिंग ऑफ बी इज डिविजिबल बाय 2. इन ईदर ऑफ दिस सिचुएशन द स्ट्रिंग विल बी एक्सेप्टेड. मीन्स यहां पर तो ए और बी दोनों डिविजिबल है. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड. यहां पर ए और बी दोनों का काउंटिंग डिविजिबल है 3 and 2 से, तो ये फाइनल होगा. ये भी फाइनल होगा क्योंकि बी का काउंटिंग 2 से डिविजिबल है. ये भी फाइनल होगा क्योंकि बी का काउंटिंग 2 से डिविजिबल है. यहां पर ए का काउंटिंग 3 से डिविजिबल. ये सभी हमारे फाइनल स्टेट्स होंगे और दो नॉन फाइनल स्टेट्स होंगे. एंड दिस विल बिकम अ फाइनल. And this is the concept of the product automator. But my dear friends, in my next lectures, definitely I will tell you how to construct this machine. अभी जो मैंने machine construct किया है, ये अपने logical thought से किया है. लेकिन इसका एक proper method भी है. तो मैं इसके proper method को जरूर discuss करूँगा. अगर आप चाहते हो, तो आप मेरे special class को follow up कर सकते हैं. वहाँ पर मैंने इसको already discuss कर रखा है. तो चलिए. देखिए इससे क्वेश्चन जो होते हैं बहुत सिंपल होते हैं. इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है. क्यों मैं बताता हूँ. देखिए द मिनिमम स्टेट डिटर्मिनिस्टिक फाइनाइट ऑटोमेटा, दिस इज द क्वेश्चन ऑफ गेट 2007.
The minimum state deterministic finite automata. Deterministic finite automata means DFA. Automata accepting the language L is equal to. Language kya diya hua hai? W, where W belongs to 0, 1 whole star, where the number of zeros and 1 in W are divisible by 3 and 5. So, my dear friends, either you are developing a machine for L1 union L2 या आप L1 intersection L2 को develop कर रहे हो. In both the situation, the total number of states will always be N1 into N2. इसमें कोई फरक नहीं पड़ने वाला है. टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है अगर आप यूनियन ले रहे हो या इंटरसेक्शन ले रहे हो. फर्क सिर्फ किस में होगा? द टोटल नंबर ऑफ फाइनल स्टेट्स में. अगर हम लोग यूनियन लेते हैं द नंबर ऑफ फाइनल स्टेट विल डिफर, और अगर हम लोग इंटरसेक्शन लेते हैं अगेन द नंबर ऑफ फाइनल स्टेट विल डिफर. सपोज यहीं पर ये स्टेटमेंट और नहीं होकर करके इसी स्टेटमेंट में ये एंड होता. एंड का मतलब अगर नंबर ऑफ ए डिविजिबल बाय 3 हो और नंबर एंड नंबर ऑफ बी डिविजिबल बाय 2 हो तो ही वो स्ट्रिंग एक्सेप्ट करेगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मींस अगर दोनों कंडीशन ट्रू होता है तो ही स्ट्रिंग एक्सेप्ट होगा. और उस सिचुएशन में हमारा फाइनल स्टेट कौन होगा? ओनली दिस वन विल बिकम द फाइनल स्टेट. आर यू गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? सो इस सिचुएशन में हमारा बस एक ही फाइनल स्टेट्स होगा. तो यूनियन और इंटरसेक्शन से सिर्फ नंबर ऑफ फाइनल स्टेट्स वैरी करते हैं, अदरवाइज टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स में कोई इफेक्ट नहीं होता है. सो यहां पर दिया हुआ है नंबर ऑफ जीरोस एंड वंस इन डब्ल्यू आर डिविजिबल बाय 3 and 5. तो 3 से डिविजिबल वाले के लिए मशीन के लिए 3 स्टेट्स होंगे और 5 से डिविजिबल वाले मशीन के लिए 5 स्टेट्स होंगे. तो टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स कितने हो जाएंगे? 15. सो 15 विल बिकम द राइट आंसर. यहां पर आपको पेन उठाने की भी जरूरत नहीं, ठीक है ना. चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं. अगेन सी, दिस इज द क्वेश्चन ऑफ गेट 2001. सो इस क्वेश्चन में क्या गिवेन है इसको अच्छे से रीड करिए. कंसीडर अ डीएफए ओवर सिग्मा इज इक्वल टू एबी. दिस इज द सेट ऑफ इनपुट सिंबल एक्सेप्टिंग ऑल द स्ट्रिंग व्हिच हैव नंबर ऑफ एज. यहां पर ध्यान से पढ़िए, नंबर ऑफ एज डिविजिबल बाय 6 एंड नंबर ऑफ बीज डिविजिबल बाय 8. सो अगर हम लोग डिविजिबल बाय 6 के लिए मशीन बना रहे हैं तो यहाँ पर 6 स्टेट्स होंगे, और अगर डिविजिबल बाय 8 के लिए मशीन बना रहे हैं तो यहाँ पर 8 स्टेट्स होंगे. और इसका सपोज दिस इज द लैंग्वेज L1 एंड दिस इज द लैंग्वेज L2. तो यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है? L1 इंटरसेक्शन L2. सो द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स विल बी 6 × 8 इज इक्वल टू 48. सो डायरेक्टली लुकिंग अपॉन द क्वेश्चन यू कैन आंसर द क्वेश्चन, नो नीड टू ड्रॉ द एंटायर मशीन. Are you getting my point or not? So similarly, here just look upon here. What the question is asking, the smallest finite automaton which accept the language L is equal to X, where the length of X is divisible by 3. My dear friends, if you are looking upon here, then never forget to use the code IFA to get minimum 10% discount. To get minimum 10% discount, never forget to use the code IFA. So, where the length of x is divisible by 3, means if the mod of x, mod 3, will become 0, then it will be accepted. Where x belongs 0, 1, whole star. So, how you will draw the machine? Of course, this is the remainder state R0, R1, and so in this situation, this state will become a final state and this one is also initial state and these are the non-final state. So if the mod value of x is divisible by 3, so what we will do? On 0, 1, we will move over here. Again on 0, 1, we will move over here and again on 0, 1, we will move over here. So dekhiye, agar is state mein hum log rehte hain, to is state mein jo mod value hai, जो मॉड वैल्यू है या तो ये 1 होगा या तो ये 4 होगा या तो ये कितना होगा भाई 7 होगा. इस स्टेट में मॉड वैल्यू हमेशा कितना होगा? 2 होगा, 4 होगा, 6 होगा एंड सो ऑन. और इस स्टेट में या तो 0 होगा, 3 होगा, 6 होगा, 9 होगा. यहाँ पर ये 6 नहीं है, ठीक है ना. दिस इज नॉट अ 6, आफ्टर द 2 इट शुड बी अ 8.
ठीक है ना, 248, और ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है हमारा 1, ठीक है ना, और ये आएगा हमारा 4, और ये आएगा हमारा, ठीक है ना, 1 होगा और 4 होगा और 7 होगा, ये हमारा या तो 2 हो सकता है, 2 के बाद कितना हो सकता है, 3, 4, 5, ऑफ कोर्स 2 के बाद ये 5 होगा, 5 के बाद ये हमारा 8 होगा, इस तरह से आएंगे. सो दिस वन विल बिकम द फाइनल स्टेट एंड द टोटल नंबर ऑफ स्टेट्स विल बी. सो इन दिस सिचुएशन यू कैन इजिली, इन दिस वे यू कैन इजिली फाइंड आउट द आंसर. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. हैप्पी दिवाली, मस्त रहिए. ये कुछ और क्वेश्चन मैंने कंसिडर कर रखा था जो मैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर्स में आप लोगों से डिस्कस करूंगा. सो माय डियर फ्रेंड्स, हैप्पी दिवाली, मस्त रहिए, अच्छे से दिवाली एंजॉय करिए, एंड नेवर फॉरगेट टू सब्सक्राइब दिस पर्टिकुलर चैनल, हिट द बेल आइकन बटन टू गेट ऑल द नोटिफिकेशन फॉर द अपकमिंग वीडियोस, एंड नेवर फॉरगेट टू पुट योर वैल्युएबल कमेंट्स, बिकॉज योर वन वैल्युएबल कमेंट्स विल इंस्पायर द मेनी मोर स्टूडेंट्स टू अट्रैक्ट और टू कम एंड ज्वाइन दिस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म. Thank you very much. Bye and take care.